अगर आपको सूखी खांसी हो रही है, नाक बह रही है, तो आप डेक्स्ट्रोमिथॉर्फन वाला सिरप ले सकते हैं, जो कि बाजार में एस्कॉरिल डी, टस्क्यू DX या चेरिकॉफ के नाम से अवेलेबल है। ये जनरली 10 ml सिरप सुबह 10 ml, दोपहर को 10 ml और रात को 10 ml खाना खाने के बाद लेना होता है। तो इस तरीके से दिन में 3 बार आपको ये दवा लेनी होती है 4 से 5 दिन के लिए। और ध्यान रखें, जब भी आप इसको यूज़ करें तो बॉटल को पहले अच्छे से शेक करें और साथ में गर्म पानी पिएं और बाहर का तला भुना ना खाएं। तो सिर्फ इसी दवा के इस्तेमाल से आपका सर्दी जुकाम और खांसी की समस्या में आपको काफ़ी आराम मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको वेट कफ है तो उस केस में ये दवा काम नहीं करेगी। ये दवा सिर्फ ड्राई कफ के केस में ही काम करेगी। जानकारी कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा।